In a shocking incident, a man was kidnapped by his two sons from Kheda Village of Yamunanagar in Haryana and was killed in Ramba Village of Karnal. SIF team of Yamunanagar police have arrested the two accused. जमीन जमीन का जिक्र था, बहुत मनाया था पापा को। हम अपना आप ही बस कर रहे थे। वो क्या मना रहे थे बाप को? बस घर चलो घर चलो। वो मानना नहीं था जी, वो तो गलती से हो गई जी, गलती से हो गया सर जी, हो गया। The accused Amin and Ajay, resident of village Kheda in Yamunanagar, kidnapped their father on April 23 and killed him on April 24 in the jungles of Ramba village in Karnal. Dogs ate the body of the victim, which was left in the jungle. कुछ सर्कमस्टांसेस कुछ ऐसे हो गए। बस वो दूसरे लोगों के बहकावे में थे, उनके कहे पे चलते थे। हम उन्हें समझाते रहे, घर आ जाओ, घर रहो, अपनी जिम्मेवारियां निभाओ। उन्होंने इन जिम्मेवारियों को नजरअंदाज किया। The accused used a sharp weapon to kill their father over a property dispute, after which they threw his body in a jungle. Police have got the post-mortem done and have cremated the body. Police are investigating the matter. इसमें ऐसा था, दयाल शाह भाटिया हैं खेड़ा खुर्द गांव के, जो कि शिव शक्ति आश्रम परवालों में रहते थे। लेकिन घरवाले कहते थे कि हमारे पास रहो। लेकिन घरवालों का आरोप है उनके ऊपर कि वो जो उनके नाम 8 किले ज़मीन थी उसको आश्रम के नाम करना चाहते थे। तो इस रंजिश में उनके दोनों बेटे अजय व अमन ने उनका किडनैप किया। किडनैप के बाद गाड़ी में घुमाते रहे। उसके बाद रंबा चौकी के पास नहर पड़ती है, पश्चिमी नहर, पट्टी पर ले जाके उसका कत्ल कर दिया ज़मीन के लालच।